क्या हो गया? क्या किया तूने? क्या हो गया भाईजान? भाईजान क्या हो गया? तूने मैंने क्या किया? तूने ये क्या किया? मैंने क्या किया? मेरी बात सुनो। यार भाईजान क्या कर रहे हो यार? क्या हुआ? छोटे बच्चे हो आप यार। क्या हुआ? ये क्या हरकत किया ये तो आपने? टाइगर श्रॉफ का डायलॉग। कौन सा टाइगर श्रॉफ बात का सुनो, डायलॉग बात सुनो, क्या ये हुआ? कर क्या छोटी रहे हो आप? बच्ची हो क्या? ये क्या कर रहे हो? बात सुनो, क्या किया? मैंने थोड़ी किया, मैं तो आसमान को देख रहा था। ये तो नहीं सिखाई आपको घर में। भाई क्या हो गया? क्या हो गया? भाई हेलो, ये क्या किया आपने? किया ये क्या हो गया? ये किसने किया? ये क्या है? ये आप बैठो इधर, ये क्या है? बदतमीजी कर रहे हो इधर। और कौन है? भाईजान कोई नहीं है, मैं तो अपना फोन आया, मैंने फोन काट दिया आपके चक्कर में, घर से फोन आ रहा है यार। बातें नहीं करो। ये क्या है? क्या इसमें से आवाज क्या आई? ये पता ये क्या, तो अभी बोल भी नहीं सकता किस चीज़ की क्या आवाज़ क्या है। आवाज आई? गंदी कैसे आवाज, ये बात की आवाज आई है? बदबू तो आ रही है मुझे। ये बदतमीजी आवाज भी के कर रहे हो यार, भाईजान क्या मेरी मसला बात है? सुनो, क्या हो गया? बदतमीजी भी कर रहे हो ऊपर से। क्या हो गया? क्या हाथ टूट जाएगा यार? अपनी सेहत आप देखो, क्या- बच्चा हूँ मैं यार। आप कितने बड़े हो? मैं बच्चा हूँ, मेरा हाथ टूट जाएगा माशाल्लाह। पढ़ा लिखा मैं हूँ, मैंने क्या हो गया? पट गया क्या? ये आपने किया? नहीं तो मैंने तो नहीं किया लड़का ये कैसे आ गया है? यार। ये मुझे क्या पता, पहले से शायद पड़ा होगा, गिरा तो होगा। आपने तो नहीं किया, ये इतना गंदा है। मैं क्यों करूँगा यार? पैंट तो नहीं पटा आपको? नहीं यार, ये तो क्या अंदर से आवाज आया? क्या बदतमीजी? क्या हो गया भैया? बदतमीजी? क्या है ये? क्या पता? ये किसने रखा है? बदबू आ रही है यार। मैं तो भाई पत्थर ढूंढ रहा हूँ, मुझे अपनी गर्लफ्रेंड के लिए अंगूठी बनानी है, नया पत्थर ढूंढ रहा हूँ मैं, मुझे ये मिला है। यार तो ये किसने रखा है? यार मैंने नहीं रखा, यकीन करो यार। आगे पीछे इधर कोई भी नहीं है। यार पूरे पार्क में इतने बंदे घूम रहे हैं, मेरे पे इल्जाम लगा रहे हो यार। तो मेरे साथ आप खड़े हो ना। मैं तो पत्थर के लालच में आया हूँ, यहाँ पत्थर देखा मैंने, पत्थर मेरे हाथ में था नहीं था। यार अपना काम करो यार। तो ये क्या बदतमीजी है यार? क्या हो गया ये किसने किया? ये भाईजान? क्या है ये? क्या ओहो, बदतमीजी है? अपने क्या बदतमीजी है ये? क्या बदबू छोड़िए, पेट क्या खराब है क्या? बदतमीजी तुमने किया? ये क्यों मैंने किया? क्या है? तुम्हारा मजाक है क्या? नहीं मजाक तुम्हारा का मजाक है क्या? मेरा तुम्हारा मजाक नहीं है। आप तुमने क्यों कौन हो? किया ये? मैंने नहीं किया भाई, ये ऊपर से गिरा होगा यार। ऊपर से कहाँ से गिरा होगा? मैंने आपने नहीं गिरा। आपने बदबू मसला आपने क्या बदबू तुम्हारा? छोड़ी, आपने रात को पकौड़े खाए थे मसला क्या तुम्हारे क्या? साथ? अरे मेरी बात सुनो, आप गुस्सा क्यों कर रहे हो? मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ, मेरी बात सुनो, क्या मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर परेशान है तुम, मजाक कर रहा रहे हूँ। हो? सॉरी यार, कैमरा लगा देखो। क्या कैमरा में लगा? नाराज नहीं हो, हम प्रैंक करते, नाराज नहीं हो, बता रहा हूँ मसला यार क्या बंदे परेशान घूम रहे तुम, वैसे प्रैंक पड़ी हुई यार। नाराज नहीं हो क्या यार? सॉरी यार, हाथ ला एक बार कैमरे में यार। नाराज नहीं हो, सॉरी यार, सॉरी, माजरत सही, माजरत, ऐसा नहीं करो यार। सॉरी यार, सॉरी। क्या मजाक है? क्या हो गया? क्या मजाक है? अबे पहले से पड़ा हुआ था। क्या मजाक है? क्या मजाक है? क्या बात तो सुनो, बात तो सुनो। अबे तुमने खुद निकाला है, मैंने क्या किया? क्या क्या हुआ? ये पहले से पड़ा हुआ था, मैंने थोड़ी रखा है। अबे मैंने नहीं किया है। आपने किया? दियो उधर दियो। क्या हुआ इसमें से? नहीं मैं आप अरे बात सुनो, मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा ये हूँ, सब मजाक कर। क्या हो गया? चलते फिरते दे रहे क्या हो, हुआ यार? पब्लिक है यार, क्यों टॉयलेट किया? में जाके करो यार। शर्म करो यार, तुमने क्या किया इधर? मैंने क्या किया? यार ये क्यों रख दिया तुमने? मैंने किया? क्यों रख दिया यार? ये क्या है? क्यों रख दिया तुमने? ये बाहर में जाओ यार। तुम बात सुनो, बात सुनो, बात तो गुस्सा क्यों कर रहे हो यार? यार तुमने ये क्यों रख दिया? ये रख दिया, मजाक कर रहा हूँ यार। क्या मजाक कर रहे हो? क्या मतलब मजाक कर रहा हूँ? सामने देखो, सामने उधर उस तरफ। हाथ लाओ, हाथ लाओ, हाथ लाओ, पहले तो बताया हाथ लाओ, हाथ लाओ। ये चश्मा, क्या? अच्छा ऐसे मेरी बात सुनो, लड़ाई पे क्यों आ रहे हो? मजाक कर रहा हूँ, तुमने क्या? मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ। ऐसे मजाक कोई करता है यार? मेरी बात तो सुन, इधर तो आओ, कोने में तो आओ। क्या हो गया? ये क्या है यार? ये क्या है? ये तकिया है, तकिया है, आवाज आती है इसमें से। ऐसा मजाक कोई करता है यार? सॉरी यार, कैमरा लगा, नाराज नहीं होना यार। हाथ ला देंगे, नाराज नहीं होना मेरे भाई। तमीज़ी नहीं कि मैं इसको मजाक शरीफ बोलते हैं। इंसानों के साथ ऐसे लोग इसको करते हैं? दुनिया में इसको मजाक बोलते हैं, बदतमीजी नहीं तो है। ये क्या मेरे साथ मजाक कर रहे हो आप? मजाक कर रहा हूँ मैं किसी नहीं, गलत बात नहीं करी, ये मजाक करने की जगह है यार। बात तो सुनो, क्या बात सुनो मजाक भाई, करने आप की जगह मैं नहीं क्या बात- होती, हर जगह मजाक होता है भाई। किस चीज का आजकल मजाक लोग होता है टेंशन यार? में, डिप्रेशन कोई में। लोग परेशान होते हैं, कोई कैसे वही होते तो, हैं। तभी तो उधर मजाक से किया। मैं चला थका हुआ और इधर बेचारा बैठ रहा हूँ मैं। सॉरी यार, सॉरी, कैमरा लगा, यार, यकीन ये करो। sorry। सॉरी, यो देखो सामने कैमरा कैमरा लगा, वो उधर देखो। यार ये क्या नाराज नहीं होना यार? हजरत, एक बार हाथ हिला दो,
खुशी से नाराज नहीं होना, मजाक किया आपके साथ। क्या हो क्या गया? किया आपने? गुस्सा क्यों कर रहे हो? क्यों नहीं मजाक करूंगा? कर रहा हूँ, क्यों मजाक किया? कर रहा हूँ, मजाक कर क्या रहा हूँ। मजाक कर? मजाक कर रहा हूँ, क्या मजाक मजाक कर रहा हूँ, है? मजाक कर रहा हूँ। कौन बात सा तो सुनो, मजाक बात सुनो, है? बात कौन सा मजाक बात सुनो, सामने देखो कैमरा लगा हुआ है, वो रहा दरख्त के पीछे। मजाक कर रहे हैं यार, ओह। प्रैंक करते हैं यार, कितना गुस्सा। एक बार कैमरे में परेशान ना, कर बस दिया यार। नाराज नहीं होना, कैमरे में एक बार हाथ ला दो, नाराज नहीं हो।